तो वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग अच्छे होंगे। दोस्तों, आज जिस टॉपिक में मैं बात करना जा रहा हूं कि जो जो लोग आप वीडियो यूट्यूब पे अपलोड करते हैं और उसमें एक बैकग्राउंड म्यूजिक चलता रहता है, आप देख सकते होंगे इस तरह का हंसी वाले, फनी वाले, कॉमेडी वाले, या फिर जो पिक्चर आती हैं, जो अच्छा हमको सिखा रिया है। जो क्लिप आते हैं छोटे छोटे, वो इस तरह के म्यूजिक आप लोग कहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं? मेरे इसमें 3-4 लोगों ने कमेंट करके पूछा था कि इस तरह के कॉपीराइट फ्री म्यूजिक हैं वो आप लोग कहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो इसके लिए मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि इसके लिए 3 प्लेटफॉर्म है। आप 3 जगह 3-4 लोगों को वीडियो शुरू करते हैं और बताते हैं कि कहाँ से आप लोग वीडियो को इस तरह के म्यूजिक क्लिप डाउनलोड कर सकते हैं और अपने वीडियो की एडिटिंग में लगा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको जाना है प्ले स्टोर पे। प्ले स्टोर पे ये पहला ट्रिक बता रहा हूँ कि पहला फील्ड बता रहा हूँ कि आप लोग इधर से भी डाउनलोड कर सकते हैं। आप लोगों को क्या करना है, सर्च बार ऑप्शन पे सर्च करना है नाइजीरियन कॉमेडी साउंड इफेक्ट। नाइजीरियन कॉमेडी साउंड इफेक्ट इस तरह का इंटरफेस ओपन होके आ जाएगा और इसको क्या करना है, इसको इंस्टॉल कर लेना है। टोटल ये 12.04 MB का है। इसको डाउनलोड होने में ज़्यादा समय भी नहीं लगेगा और ज़्यादा आपकी मेमोरी में ज़्यादा कोई इफेक्ट भी नहीं पड़ेगा। तो इसको आप सिंपली डाउनलोड कर लेना है। ठीक है, डाउनलोड करने के बाद आपको ओपन कर लेना है। जैसे मेरे इसमें डाउनलोड हो गया, अब इसको मैं ओपन करता हूँ। ये देखिए, ये डाउनलोड हो गया। अब ये देखिए, आपको प्ले करके दिखाता हूँ। ये देखिए, ये देखिए, आपको बहुत सारे इधर साउंड इफेक्ट मिल जाएंगे जो आप अपने वीडियो को बहुत ही सुंदर तरह से आकर्षित वीडियो बना सकते हैं आप लोग। ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए, आपको बहुत सारे मिल जाएंगे इधर। ये देखिए, ठीक है दोस्तों। तो आप लोगों को क्या करना है, इधर सिंपली डाउनलोड वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और वीडियो को, ये साउंड इफेक्ट को डाउनलोड कर लेना है। अब ये तो रहा फर्स्ट पॉइंट। अब इसके बाद आपको मैं बताता हूँ सेकेंड पॉइंट। आपको क्रोम ब्राउज़र ओपन करना है सेकेंड। ठीक है, आपको क्रोम ब्राउज़र पे जाके क्या इधर टाइप करना है, टिकटॉक फनी लाफिंग साउंड MP3 डाउनलोड। आप लिख सकते हैं टिकटॉक फनी लाफिंग साउंड MP3 डाउनलोड। ये देखो मेरे इसमें जहाँ इतना लिखेंगे तो आपके सर्च बार में आ जाएगा लिख के। अब ये देखिए, फर्स्ट नंबर पे आपका ये ऊपर शो हो रहा है, तो आपको इधर पे क्लिक कर देना है। अगर यहाँ से नहीं लेना है तो आपको क्या करना है, ऊपर स्क्रॉल कर देना है। ऊपर जैसे स्क्रॉल करेंगे तो बहुत सारे आपकी साइटें मिल जाएंगी, जैसे फ्री फनी लाफ साउंड इफेक्ट। ये देखिए, अब ये देखो, मैं आपको प्ले करके भी दिखाई दे रहा हूँ। ये देखिए, इधर से आपको बहुत सारे गैलरी में आप सेव कर सकते हैं साउंड इफेक्ट। ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए, ठीक है दोस्तों। इस तरह से आप लोग अपने वीडियो में ऐड कर सकते हैं, यानी डाउनलोड करके। अब यहाँ से आपको बहुत सारे गैलरी में बहुत सारी साइटें मिल जाएंगी और आप लोग किसी जो आपको अच्छा लगे साउंड, वो आप इसमें अपने गैलरी पे सेव कर सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं। तीसरे नंबर पे आता है आपका बैक आ जाना है। आपको जाना है क्रोम ब्राउज़र पे। इसके बाद यहाँ पे लिखना है youtube.com।
youtube.com जैसे ही आप ओपन करेंगे तो डेस्कटॉप मोड पे ओपन कर लेना है सबसे पहले। ये देखिए जैसे मेरे इसमें ऑलरेडी डेस्कटॉप मोड ओपन है। किसी किसी को तो ये डेस्कटॉप मोड ओपन करना ही पता नहीं होता कि इसको डेस्कटॉप साइट में कैसे ओपन करना। तो नीचे आप देखते होंगे कि ये नीचे लिखा रहता है, ये देखिए सबसे नीचे आप जाएंगे तो यहाँ पे डेस्कटॉप साइट होता है, ये इसको राइट के निशान होता है तो राइट के निशान पे क्लिक कर देना। ये डेस्कटॉप साइट ओपन हो गया। अब इसके बाद आप उनको क्या करना है, अब आप देखेंगे ये 3 डॉट आपका बना है, आपका जो लोगो होता है यूट्यूब का वो आपको दिख जाएगा इधर पे। जैसे मैं क्लिक करूँगा इसमें, अब ये देखिए youtube.com आ गया ना। इसके बाद यहाँ पे आप देख सकते होंगे जब आपका चैनल के नाम से ये लोगो ओपन हो जाता है youtube.com में, तो इसके बाद आप देखते होंगे कि ये इधर नीचे ऊपर से नीचे सबसे लास्ट नीचे पे देख सकते होंगे एक म्यूजिक का निशान बना है, म्यूजिक का निशान बना है, ये देख सकते होंगे आप इधर। ठीक है, तो आपको यहाँ पे जाना है, इधर क्लिक कर देना है। ये सारी म्यूजिक यूट्यूब खुद कहता है कि हमारे यहाँ से लो आप। ये नॉन कॉपीराइट फ्री होती हैं, इनमें कोई कॉपीराइट नहीं आता है। जहाँ से भी मैंने बताया गूगल से, क्रोम ब्राउज़र से, वहाँ से भी आप डाउनलोड कर लेंगे तो कोई कॉपीराइट नहीं आएगा। आप अपने सॉन्ग में या अपने शॉर्ट में, रील्स में, कहीं भी ये एडिटिंग करके आप गाना सेट कर सकते हैं। ठीक है, तो अब आप देखेंगे ये लाइब्रेरी आ गई है आपकी। ये देखिए आप यहाँ से बहुत सारे मन चाहे आप साउंड इफ़ेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं, म्यूजिक भी डाउनलोड कर सकते हैं। ये देखिए ये नॉन कॉपीराइट होते हैं, इनमें कोई कॉपीराइट नहीं आता है। ये देखिए अगर जो कोई साउंड इफ़ेक्ट आपको डाउनलोड करना है तो ये देख सकते होंगे आप लोग यहाँ पे। ये तो हो गया आपका म्यूजिक, ये इधर। अब आपको इसमें साउंड इफ़ेक्ट डाउनलोड करना है तो वो कहाँ से होगा, ये देखिए आप लोग, ये साउंड इफ़ेक्ट है। तो आप ये साउंड इफ़ेक्ट पे क्लिक कर देना है और ये आ गया साउंड इफ़ेक्ट। ये देखिए अब ये देखिए इनकी वीडियो की साउंड इफ़ेक्ट की जो लेंथ होती है कि कितने सेकंड का है, ड्यूरेशन है, ये देखिए ड्यूरेशन भी लिख के आ रहा है कि इतने सेकंड का है, ये 3 सेकंड का है, ये 3.1 सेकंड का है, ये 14 सेकंड का है। ठीक है, तो आप लोग क्या कर सकते हैं, यहाँ से इसको डाउनलोड कर सकते हैं। ये देखिए ये इधर देखेंगे ये डाउनलोड का ऑप्शन दिख रहा है आप, ये बस जो आपको अच्छा लगे वो सेलेक्ट करके और यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे ये इधर लिख के आ गया ना डाउनलोड। तो आई होप आप लोगों को मेरी बात समझ में आई होगी। तो दोस्तों मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। अगर जो आप लोगों को वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम।